ये क्या बिल्लू पापा से वीडियो गेम खरीदने की जिद करता है, लेकिन पापा के पास पैसे नहीं होते और बिल्लू बहुत रोता है, खाने को भी फेंक देता है। तभी पापा बिल्लू के लिए मजदूरी करते हैं और पापा को पैसे मिलते हैं। तभी पापा भागते हुए दुकान पर जाते हैं और वीडियो गेम के लिए पैसे देते हैं, लेकिन पापा के पास पूरे पैसे नहीं होते और दुकानदार वीडियो गेम देने से मना कर देता। पापा उदास होकर घर जा रहे होते, तभी पापा को एक पर्चा दिखता है और अगले दिन जाकर बिल्डिंग में पुताई करने लगते हैं। तभी रस्सी टूट जाती है और पापा नीचे गिर के मर जाते हैं। बेटा, मुझे देखकर भी अनदेखा कर दोगे क्या? मैं तुम्हें हर मुसीबत से निकाल देता हूँ। आज देखता हूँ क्या तुम मेरे लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करोगे और कमेंट में मेरे लिए 3 बार हर हर महादेव। अभी बिल्लू को वीडियो गेम मिलता है और उसमें एक चिट्ठी होती है। बिल्लू चिट्ठी को पढ़कर पापा के लिए बहुत